20 से ज्यादा बच्चों की जान चली गई इस कफ सिरप को लेने से। इसका कारण इसमें मिलाया गया लो क्वालिटी डीईजी है, जिसका उपयोग फैक्ट्रियों जैसे पेंट बनाने वाली फैक्ट्रियों में किया जाता था। इस लो क्वालिटी डीईजी के कारण बच्चों में किडनी और लीवर फेलियर पाया गया। इस मामले में कंपनी पे छापा मारकर उसे बंद कर दिया और मेडिकल स्टोर से इस बैच की सारी दवाइयां हटा दी गई। अब इसमें बात करें दूसरे पहलू की, तो पहले जब इसमें लैब टेस्ट किया गया तो कोई समस्या ही नहीं मिली। फिर बाद में पता चला कि लैब टेस्ट के दौरान इसके सैंपल ही चेंज कर दिए गए और रिजल्ट आपके सामने है।